खांसी बलगमी हो चाहे आपकी खांसी खुश्क हो, ठीक है, आपने ये करना कच्चा अमरूद लेना है, ठीक है, कच्चा अमरूद गैस पे नहीं जलाना, कोशिश आजकल तो है तो हर जगह गैस, कच्चे उसको अमरूद को आपने ना उसके अंदर जला देना है तंदूर के अंदर, तंदूर पे स्पेशल हमने जलवाया था वो, ठीक है। अब आजकल नहीं है, मजबूरी है तो कोई बात नहीं, जला लेना गैस पे, लेकिन अमरूद काटना नहीं है, बंद अमरूद को ही जलाना है, ठीक है। और नहीं वो तो कोयलों पे कर लें, कोयलों पे कर लें, ठीक है ना, हाँ। अगर कर सकते हैं तो, नहीं तो फिर अगर कोई इमरजेंसी है ना तो आप कर सकते हैं गैस पे, बारबेक्यू कर सकते हैं, तो ये नहीं कर सकते हम, हाँ सब तो ये बारबेक्यू कर सकते नहीं कर सकते। देखिए गैस के ऊपर मैं बता रही हूँ ना कि देखिए अगर इमरजेंसी है, कोयले नहीं है तो फिर आपने क्या करना है, तो फिर उस सूरत में आप गैस पे चूल्हे पे जला लें, उसको जलाएं, लेकिन काट के नहीं जलाना, साबुत अमरूद को जलाना है, अमरूद हो लेमन के साइज का, ठीक है ना, दरमियाना हरा अमरूद, तो उसकी आप राख बना लें, ठीक है, वो राख बन गई, कोयला बन गया ना, उसका कोयला बन के उसको पीस लें आप, कोयला बन के पीस के उसके अंदर आप हनी मिला के रख लें। मैं कहती हूँ कि एक तो दमे वाली खांसी, एक बलगमी खांसी, एक जो हर वक्त इस तरह खांसी रहती है ना, हाँ। इरिटेशन वाली खांसी, एक खुश खांसी होती है, एक वैसी इरिटेशन वाली खांसी होती है, हर तरह की खांसी का, जो बेचारे बंदे हर बात करने से पहले गला साफ करते हैं। और इसी तरह आजकल जो अमरूद आया ना वो कच्चा हो ना वो पक्का हो, ठीक है, मीडियम सा हो, हल्का सा पीला, उसको सिर्फ आप सिंपल गैस पे सेक लें। अभी जो मैं बताऊंगी ना तो फिर आप हंसेंगे इस बात में, इसमें इलाज किस चीज़ का है। उसको सेक लें, सेक के उसको काटेंगे, वो अंदर से सिक जाएगा, उसमें भाप निकलना शुरू हो जाए, आपकी गला और आपके लंग्स जो है उनको बिल्कुल साफ कर देगा। और अगर 3 दिन कर देते हैं तो इंशाल्लाह सिगरेट छूट जाएगी आपकी। वाह जी, वो कैसे? सिगरेट छूट जाएगा, आप करके देखें। जो सिगरेट की वजह से आपके लंग्स में इन्फेक्शन होती है, ठीक है, उसकी वजह से जो खांसी होती है, ठीक है, लंग्स में इन्फेक्शन होती है और उसकी वजह से फिर जो खांसी, एक तो होती है ना मौसमी खांसी, ठीक है ना, आप लगातार कर लें 3 दिन, इंशाल्लाह। मैं कहती हूँ कि वो मैंने किसी को बताया, मैंने क्या टोटका कहते ये बताना ही नहीं है, हमने तो सिगरेट पीनी है। बिल्कुल सही है, नहीं फायदा होना चाहिए लोगों का, बिल्कुल ठीक है जनाब, ये आपने करना है और इसका बहुत फायदा होगा, इसका बहुत फायदा होगा, आप यकीन करें, आप आजमा के देख लें, हमने भले भलों की सिगरेट छुड़वा दी है। वाह जबरदस्त है।